दोस्तों, मैं राजेश और आप देख रहे हैं आर के बाजिया टेक्निकल चैनल। दोस्तों, आज हमारे पास आया है एक लुमिनेस 1050 वाट का इन्वर्टर, और जिसमें प्रॉब्लम बता रहे हैं कस्टमर कि ये कट कट की आवाज़ करता है और ओवरलोड पर चला जाता है मेन सप्लाई पे। देखते हैं इसको बैटरी से कनेक्ट करते हैं। ये इसमें लगा देते हैं पॉजिटिव वायर और ये लगाते हैं इसकी नेगेटिव वायर। ये चालू हो गया दोस्तों, ये देखो इको मैन इन्वर्टर की बत्ती जल रही है, इन्वर्टर ऑन की, और इसमें एक साउंड आ रहा है रिले की कट कट की। तो सुनाता हूँ मैं आपको। देखो इन्वर्टर पे चेक करते हैं कि इसमें आउटपुट आ रही है या नहीं आ रही। इन्वर्टर करते हैं ऑन और इसको कर लेते हैं एसी मोड पे। एसी पे चले गए और यहाँ इसके बैक में आउटपुट देखते हैं दोस्तों कितनी निकाल रहा है। ये देखो दोस्तों, ये आउटपुट तो 220 ही निकाल रहा है, लेकिन फिर भी कट कट की आवाज़ कर रहा है। तो इसकी प्रॉब्लम क्या है? ऐसा जब होता है जब मेरे अनुभव से जब इसकी मेन लीड में आउटपुट आ रही हो। तो मेन लीड पे देखते हैं कि आउटपुट तो नहीं है। ये देख दोस्तों, मेन लीड को कवर करते हैं। मेन लीड पे एसी तो नहीं आ रही है। ये देखो दोस्तों, मेन लीड पे 220 आउटपुट में मिल रही है। इसका अर्थ ये हुआ कि जब हम इसे फिटिंग में कनेक्ट करते हैं, ये देखो, जो फिटिंग में कनेक्ट करते हैं तो ये इन्वर्टर की पावर लाइन के साथ कनेक्ट कर देता है, जिसकी वजह से ये ओवरलोड हो रहा है। तो हमने इसको खोल लिया था पहले ही, और देखते हैं कि ऐसा लाइट ऑन करती है और अंदर का कुछ इस तरीके से है। कनेक्टरों को खोल लेते हैं अब हम। जहाँ तक संभव है दोस्तों, इसमें रिले वर्किंग कंडीशन में नहीं है, इसलिए ये आउटपुट ऐसा लुमिनेस। इसके कनेक्टर हटा लेते हैं, फिर देखते हैं। तो दोस्तों, इन्वर्टर को हम मल्टीमीटर से टेस्ट करेंगे और देखेंगे कि कौन सी रिले वर्किंग कंडीशन में नहीं है। सबसे पहले मीटर को कर लेते हैं डायोड मोड में। ये हो गया डायोड मोड। अब सही दिख रहा है दोस्तों। रिले के आसपास लगे हुए सारे ट्रांजिस्टर और डायोडों को टेस्ट करेंगे, या तो ओपन करके इनकी
ट्रेसिंग करेंगे या फिर उसके आसपास सारे डायोडों को टेस्ट करेंगे। दोस्तों हम देखते हैं कि ये लगे हुए हैं, ये लगे हुए हैं। फाइनली दोस्तों एक ट्रांजिस्टर जड़ा हुआ ही नज़र आ रहा है, ये वाला। नज़दीक से दिखाने की कोशिश करते हैं। ये जला हुआ ही नज़र आ रहा है। ये देखो दोस्तों, ये वाला ट्रांजिस्टर, इसको हम चेंज करेंगे। ये 47B और ये NPN है या PNP है, ये कैसा पता करेंगे? चलने के बाद नंबर तो नज़र आ ही नहीं रहा। तो या तो हम इसकी गूगल से डाटा शीट निकालेंगे या किसी दूसरे सर्किट में देख लेंगे, या इसी सर्किट में दोनों सेम ही नंबर के लगे हुए हैं, तो बराबर में समांतर में लगे हुए हैं। एक ये वाला और एक ये वाला, दोनों सेम ही नंबर के हैं। तो हम इसको टेस्ट कर लेंगे। इस नंबर का यदि हमारे पास नहीं है तो ये पता करना ज़रूरी है कि ये NPN है या PNP है। फिर उसके अनुसार हम यहाँ इंस्टॉल कर सकते हैं दूसरा ट्रांजिस्टर। हम टेस्ट करते हैं। टेस्ट करने की एक ही सिस्टम है। NPN और PNP कैसे टेस्ट किया जाता है, इस पे हम एक अलग से वीडियो जल्द ही लाएंगे कि मल्टीमीटर से कैसे पता करें कि ये NPN है या PNP। फाइनली दोस्तों ट्रांजिस्टर हमने बदल दिया है। ये वाला, ये दोनों ही ट्रांजिस्टर NPN ट्रांजिस्टर हैं। और अब करते हैं इनकी टेस्टिंग। पॉजिटिव वायर बैटरी पे लगा दिया है, अब लगाते हैं नेगेटिव। ये देखो दोस्तों, इसमें से फाइनली फिर से धुआं निकलने लगा। इसका अर्थ ये है कि शॉर्टिंग कहीं और भी बची हुई है। दोस्तों ट्रांजिस्टर चेंज करने के बाद भी जैसे ही हमने पावर बैटरी की दी कि ट्रांजिस्टर में धुआं फिर से निकलने लग गया और ये जल गया। हमने इसे फिर से निकाल दिया है और आगे जो फॉल्ट है वो दिखाते हैं आपको, जिसमें कुछ और भी फॉल्ट था जिसकी वजह से ये हो गया ख़राब। और हमने चेक नहीं किया अगला फॉल्ट, ये डायोड लीक है दोस्तों। ये वाला डायोड, ये जो डायोड नज़र आ रहा है, ये वाला डायोड, ये डायोड लीकेज है। हम लीकेज डायोड को भी चेंज करते हैं। ये देखो दोस्तों, ये देखो दोस्तों, ये इसकी रीडिंग आ रही है। ये मल्टीमीटर है, शॉर्ट है डायोड, ये हटाते ही हम इसमें फिर लगाते हैं। ये शॉर्ट है, हम इसे चेंज करते हैं फिर दिखाते हैं। दोस्तों फाइनली हमने डायोड निकाला, लेकिन डायोड फॉल्ट नहीं निकला। डायोड शॉर्ट नहीं था, हमने वो वापस लगा दिया है।
यहाँ पे ये वाला डायोड जो हम बता रहे थे कि फॉल्ट है, शॉर्ट है, लेकिन ये शॉर्ट नहीं था। नज़दीक से दिखा देता हूँ दोस्तों, ये वाला, लेकिन ये रिले फॉल्ट निकल गई, शॉर्ट थी ये रिले अंदर से कॉइल, हमने इसे चेंज कर दिया है। और ये रिले वो है जो इसमें लगी हुई थी, हम आपको टेस्ट करके दिखाते हैं इस रिले को दोस्तों ये कैसे शॉर्ट थी। इसको करते हैं कंटिन्यूटी मोड पर, फिर दिखाते हैं इसकी कॉइल लैब में। ये देखो दोस्तों, ये फॉल्ट थी। और अब लगा के देखते हैं बैटरी से इसको, ये लगा दिया किया हमने ऑन। साउंड आप सुन रहे हो, डिफ़ॉल्ट बत्ती जल गई है और कोई साउंड नहीं है इसमें कट कट की। इसके वायर पर टेस्ट करेंगे। रखते हैं इधर, इसको करते हैं इसकी वोल्टेज। और कोई आउटपुट में किसी तरीके की नहीं है, लीड पे कोई आउटपुट नहीं है और ये सही हो गया है। अब इसे देते हैं आउटपुट। सर्किट हमने लगा दिया है, चार्जिंग ऑन हो गई है। ये देखो उधर एम्पियर आ रहा है और ये हो गई है बिल्कुल ठीक।